लगता है मैं बारिश के पास जा रहा हूँ। बारिश मेरे पास नहीं आ रही, मैं बारिश के पास जा रहा हूँ। मुझे भिगा दे, फिर मैं भीगा हुआ चमगादड़ बन जाऊँगा। बिंगो टेढ़े मेढ़े। कोई नहीं, व्यू एंजॉय करने के लिए तो करना ही पड़ता है। ओ भैंस है मोहिनी, कहाँ लेटी हुई तू? मेरी एक फ्रेंड है यार मोहिनी, वो गोलू मोलू सी है तो उसको हम भैंस कहते हैं। नो बॉडी शेमिंग, बट फिर भी चिढ़ाने के लिए। सो हेलो गाइस, तो ये है अपना सेकंड ब्लॉग। अच्छा, एंड वेलकम ऑल ऑफ यू। आज मैं आया था इधर मथुरा वाला साइड, तो सोचा कि नया ब्लॉग बनाया जाए। तो उससे मेरा क्या फ़ायदा? क्योंकि काफ़ी दिन से वीडियो नहीं बना पाया मैं, बाहर जाना ही नहीं हुआ ऐसे कुछ खास काम से, और अभी निकले हैं काफ़ी दिनों बाद। और बीच में क्या है कि बीच में बारिश हो गई थी यार, बहुत ज़्यादा। 1-1.5 हफ्ते से बारिश ही हो रही थी, तो कहाँ जा रहा था बारिश में, कीचड़ में। मन तो करता है बाहर जाने का, बट मन नहीं करता यार फिर बारिश में। बारिश, पानी, पुणे, कीचड़, ये सब देख के भीगता हुआ कौन जाए। एंड हाँ, तो जब अपना पिछला ब्लॉग था सबसे पहला, उससे मेरी बहन मुझे कहती है कि कितनी गंदी आवाज़ है तेरी। जब मैं ब्लॉग एडिट कर रहा था लैपटॉप में, मैं क्या करे यार, गंदी है तो क्या कर सकते हैं, गंदी है तो गंदी है गंदी भाई। और ये रोड मुझे बड़ी प्यारी है यार, बड़ी प्यारी लगती है मुझे। रोड खाली रहती बिल्कुल। मथुरा वाला से इधर पीछे से जाती है ऋषिकेश। इसने मिलना है सीधे कहाँ, वहाँ अपने शुगर मिल साइड। तो पिछले ब्लॉग में मेरा एक दोस्त है, वो कहता आवाज़ कम आ रही थी। तो देखो भैया, हेलमेट में ऐसा है कि कम आवाज़ भी तेज़ लगती है। हाँ मान लो टिपर भाई दिखता मुझे, मैं अपने साइड हूँ, अपने साइड चल। तो कह रहा था मेरा दोस्त कि आवाज़ कम आ रही, अरे हेलमेट पे तेज़ लगती है यार, कान कून बंद है, कहाँ से चिल्लाओ क्या इसमें भी। और देखो ऐसा है, हम न्यूसेंस क्रिएट भी नहीं करते। मुझे बिल्कुल ही नफ़रत है जो बुलेट में भुआ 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 पटर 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 पटाखे वाली जो लगाई रहती है उन्होंने, लॉन्डो ने एग्जॉस्ट लगाए रहते गंदे से। बेस वाला तो चलो फिर भी हल्का फुल्का चल जाता है, जो तेज़ चुभने वाले तो वही कतई मनुष्य बहुत ही बेकार लगते हैं। चुभने वाले तो ओहो, नफ़रत है मुझे उनसे। हमारे गली में जाते हैं भाई साहब, इतना तेज़ शोर मचाते हुए, मन करता सालों को लठ बजाऊँ मैं, बाहर निकल के हॉकी और बेसबॉल के डंडे लेके जाऊँ। बहुत चुल है तुम्हारे। अबे यार बारिश का भी तो मौसम हो रहा, बारिश ना हो रास्ते में कहीं जंगल में हो गई तो बारिश तो हो गया फिर काम, क्योंकि फिर जंगल में रुकने का सीन भी नहीं होगा कहीं पे, है नहीं। जंगल में भीग गए तो भीग गए भैया। और मैं ये है कि मैं रेनकोट आना भी भूल गया। आने से पहले मैं सोच तो रहा था कि रेनकोट लाऊं, बट ऐसा हुआ कि मैं लाना ही भूल गया भाई। और देखो भैया, ऊपर वाले पे भरोसा रखो और चलते रहो ऊपर वाले का नाम लेके। तो भैया कंट्रोल वे में चलो, ऐसे नहीं कि अंधाधुन। आप राइडर भी हो तो तब भी धीरे चलो भैया, खाली रोड है तभी चलो, फालतू का नहीं, फालतू की हवाबाजी नहीं भाई, हवाई नहीं बनना। नहीं तो ये ऐसे बड़ी गाड़ी वाले हवा बना देते। कहाँ आ रहा भाई, कहाँ आ रहा है ये? अपना साइड नहीं देख रहा भाई, मेरे साइड से ही जाना है इसको, मेरे को दबाते मेरे ऊपर से चढ़ते हुए। 40-45 लाख की गाड़ी है तो क्या मतलब ऊपर से चढ़ के जाएगा लोगों को। अरे कौवा मर गया, कौवा। उड़ जा काले कौवे। तो देखते हैं यार आज कहाँ तक जाते हैं। लेट्स सी हाउ फार वी कैन गो। अरे काली काली गाड़ियाँ, अरे किसका किडनैप करते हुए जा रहे भाई। जय श्री राम। गाना गाना तो सुना दो यार, डिकचिक डिकचिक।
मज़ा ही आ जाएगा। हमारे तो 800 चलाएगा कोई? कोई नहीं चलाएगा भाई। और अपने टाइम की लीजेंड कार है भाई, लीजेंड। आजकल तो गैलेक्सी गाड़ियाँ आ गई हैं, पहले यही चलती थी भाई, डुन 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 ऐसे चलती थी भाग के। अब तो इसके इंजन से बाइक बना दे रहे लोग यूट्यूब में, यूट्यूबर्स। ये मारुति 800 के इंजन से बाइक बना दे रहे भाई आजकल तो। आप लोग बोले कहाँ बना रहे, तो देखो यहाँ सर्च करो, मिल जाएगा तुम्हें किसने बनाई है। भाई ने लैम्बोर्गिनी टार्जो भी बना रही है आजकल। होंडा सिटी है, सिविक किसी के इंजन से फुल स्क्रैच से भाई। उस भाई के पास दिमाग था गाड़ी का, बाकी भाई ने सारा काम खुद ही किया। हाँ, चांद पे जाएगा उड़ के जा। ये बॉय धूम मचाले। साइकिल में जाएगी आंटी उड़ती हुई। साइकिल में अभी पंख लगेंगे, आंटी उसको रनवे में दौड़ा रही है अभी, फिर टेक ऑफ करेगी यहाँ से, उड़ती जाएगी फिर आंटी रॉकेट के माफिक। जैसे चंद्रयान 3 गया ना, वैसे आंटी उस पर जाएगी मंगल में। मार्स मिशन 2 करेगी आंटी। अरे अंकल कहाँ रुके हो बीच में? अरे टूटे फूटे लोग ही क्यों दिख रहे हैं मुझे डेली? उस दिन एक भाई के हाथ में लगी हुई थी, उस भाई का हाथ टूटा। ये बुलेट वाले नहीं पसंद मुझे, भयंकर साले पागल जैसे। तौबा तौबा तौबा, सारा मूड खराब कर दिया। यहाँ तो बातें चल रही बेस्ट फ्रेंड्स, बेस्ट फ्रेंड्स। नो, लगता है मैं बारिश के पास जा रहा हूँ। बारिश मेरे पास नहीं आ रही, मैं बारिश के पास जा रहा हूँ। मुझे भिगा दे, फिर मैं भीगा हुआ चमगादड़ बन जाऊँगा। बिंगो टेढ़े मेढ़े। रास्ता बड़ा प्यारा लगता है यार मुझे, बिल्कुल खाली प्यारी सी रोड, डिस्टेंट टर्न्स के साथ में, और दोनों साइड जंगल और पहाड़ियाँ। ये देखो, दिस इज द ब्यूटी ऑफ दिस लिटिल ब्रिज। ये कहाँ घूम रहे भाई ये सारे रवीज जंगल में? मैं तो राइड करने के लिए आ रखा है इधर सोलो अकेला। इनके मज़े चल रहे भाई। सिंगल आदमी का ठीक है, भयंकर बहाते रहो, घूमते रहो, चिल मारते रहो, अकेला कोई दिक्कत नहीं। ओए हाय क्या मज़ा आ रहा है इस रोड पे। वाह व्हाट अ ब्यूटी मैन। ये है अपना मंदिर ऊपर। यहाँ चले। देखी जाएगा। जय श्री राम, जय श्री राम। रॉयल एनफील्ड ऑफ रोडिंग कर रही है भाई। अच्छा यहाँ वो रहते हैं ट्राइबल्स, ट्राइबल्स नहीं क्या बोलते हैं। ओ भाई का सही भी आ रहा है यार। क्या मस्त बरसाती नहर बह रही है यहाँ पे, बहुत ही मज़ा आ रहा है। यहाँ पे खड़े अपनी बाइक, ये व्यू देखो ना। किसका चौपर है ये? जिसका भी है मुझे भी ले जाओ ये घुमाने। तो चलते हैं यार, बहुत हो गए ड्रामे, तो चलते हैं अब। थोड़ा मोमेंटम बना के जाना पड़ेगा भाई। यहाँ पे तो रहते हो टायर स्लिप मार रहे हैं। होली शिट मैन। उफ, कोई नहीं, व्यू एंजॉय करने के लिए तो करना ही पड़ता है। ओ भैंस है मोहिनी, कहाँ लेटी हुई तू? मेरी एक फ्रेंड है यार मोहिनी,
वो गोलू मोलू से है तो उसको हम बहस कहते हैं। नो बॉडी शेमिंग, बट फिर भी चिढ़ाने के लिए। वो चढ़ गए भाई, चढ़ गए। हो गया भाई साहब मज़ेदार वाला सीन। सीन क्या, सीन का सीन ये है, ये देखो। यहाँ गया था तुम्हारा भाई नीचे। स्टॉप लुकर को देख लो भैया, साइन। जो रूल फॉलो नहीं करता ट्रैफिक रूल्स, उनके लिए ये साइन, ठीक है। इसलिए अंधों की तरह मत चलाना। चलाओगे तो प्यार से चलाओ, कंट्रोल वे में, नो ओवर स्पीडिंग, जिससे आपको भी कोई दिक्कत ना और सामने वाले को भी। ओ भाई ओ, यहाँ पे मिट्टी और की स्लो करना पड़ेगा भाई, इस बजरी में गाड़ी फिसलती है। फिसल गई गाड़ी तो अपनी तो टांग ही टूट जाएगी रे देवा। यहाँ बचाने वाला भी कोई नहीं है। यहाँ पे कुछ बना देते यार, दुकान वुकान खाली छोड़ा बिल्कुल टॉप। ग्राम डोर याद तो नहीं रहा ये। यहाँ का व्यू दिखाता हूँ यार, कितना अमेजिंग व्यू है यहाँ का। वाह, ये रास्ता है उधर जाने का, इधर नदी में। और एक ये नीचे वाला रास्ता अपने पास में, कोई गांव है नीचे, ग्राम क्या लिखा, डोर, गांव डोर, ग्राम डोर। तो ये देखो, हाय हाय, लुक एट दिस ब्यूटी। यहाँ से दिखाते हैं व्यू। ये है अपना गांव, ये है अपनी प्यारी सी पहाड़ियाँ। ये पहाड़ियाँ, ये पहाड़ियाँ, गायाँ घास खा रही हैं। अपने को सीरियस होना पड़ेगा थोड़ा सा, क्योंकि अगर हल्का सा भी बैलेंस बिगड़ा तो भैया फिर बिगड़ा, फिर मैं वहाँ मिलूँगा। तो मैं जा रहा हूँ यहाँ से वापस